हाय एवरीवन, वेलकम बैक इन आवर चैनल चैलेंज क्वीन जेएस ज्योति शेखावत। तो आप कैसे हो मुझे ज़रूर बताना कमेंट डाउन करके, और आपको मेरे चैलेंजेस कैसे लग रहे हैं वो भी मुझे ज़रूर बताना। और आजकल आप सपोर्ट बहुत कम कर रहे हो, तो उसका रीज़न क्या है वो भी मुझे बताना कमेंट डाउन करके, क्योंकि मैं आपकी रिक्वेस्टेड वीडियो ही बना रही हूँ, उसके बाद भी आप सपोर्ट नहीं कर रहे हो। बहुत कम रेस्पॉन्स मिल रहा है मुझे, तो इसलिए अभी मेरी है ना इच्छा वीडियो बनाने की होती भी नहीं है। और आज मुझे है ना नेचुरल बर्ब्स आ रहे थे, तो मैंने सोचा जितना भी है 1-2 मिनट का मैं शूट कर लेती हूँ। और यहाँ पे है ना अभी मॉर्निंग का टाइम है, तो मैंने सोचा चलो जो भी है स्टार्ट तो मैं कर देती हूँ, फिर जैसा जैसा होगा मैं शूट कर लूँगी। तो नेचुरल बर्ब्स के बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आते हैं मेरे पास। तो नेचुरल बर्ब्स में होता क्या है कि किसी भी टाइम आते हैं और उस टाइम पे हम रेडी नहीं होते बनाने के लिए, सो दैट्स वाई मुझे नहीं आ पाते। लास्ट बार मैं मेरे पुराने चैनल पे लाइव कर रही थी, तो उस टाइम पे मुझे आए थे बर्ब्स। तो अगर आपको देखने हैं लाइव बर्ब्स तो आप जाके मेरे ज्योति शेखावत ब्लॉग वाले चैनल पे, मैंने अभी रिसेंटली न्यू ईयर की लाइव की थी, तो वहाँ पे जाके आप उस लाइव को वॉच कर सकते हो। बहुत ही मज़ेदार बब्स थे वो, और लाइव थे तो बहुत ज़्यादा आपको शायद मज़ा आएगा। मैं लाइव में बैठी थी और बहुत ही स्ट्रॉन्ग बब्स आए थे उसमें मुझे, और काफ़ी लोगों की कमेंट्स भी आई थी कि आपके जो नेचुरल बब्स हैं वो बहुत अच्छे लग रहे हैं, तो थैंक यू सो मच उसके लिए। और अभी मेरे पास रिक्वेस्ट आई थी हिकअप्स के वीडियो की, तो हिकअप्स भी मैं बहुत जल्दी करने वाली हूँ। एक्चुअली में ये वायर है ना, ये अटक गया था, तो मैं इसको नीचे से हाँ सही कर रही थी। एक्चुअली में क्या है ना, अभी सर्दियों में मूंगफली तिल वगैरह की चीज़ें ज़्यादा खाते हैं ना, तो थोड़ा सा गैस्ट्रिक हो जाता है। मेरे मूंगफली थोड़ी ज़्यादा गैस करती है, तो दैट्स वाई नेचुरल बब्स आ जाते हैं, और आप सबके लिए अच्छा है। अगर मेरे चैनल पे कोई भी न्यू है, फर्स्ट बार देख रहे हैं, तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कर दें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर क्लिक कर दें, ताकि मेरे सारे आने वाले वीडियोस ऐसे ही मिल सकें और आप अपना ऐसे ही मुझे प्यार दे सको, है ना, सपोर्ट कर सको। और मैंने ना कल एक शॉर्ट डाला था छोटा सा, मुझे 1-2 मिनट के लिए आ रहे थे, तो मैंने छोटा सा शूट करके शॉर्ट डाल दिया था, तो उसको भी आप देखना नेचुरल बब्स का, अगर नहीं देखा हो तो आपने। अटक गया। तो गाइज़ प्लीज़ सपोर्ट करो यार, जल्दी जल्दी। आप सब लोग बहुत कम इंटरेस्ट दिखा रहे हो, तो मुझे भी अभी देख रहे हो आप, मैं कि 6-7 दिन बाद वीडियो डाल रही हूँ, वो इसीलिए कि बस जब रिज़ल्ट नहीं मिलता ना मेहनत करने के बाद भी, तो फिर मन नहीं करता कुछ भी मतलब करने का यार। रिज़ल्ट मिलता है ना, तो अपने आप इच्छा होती है करने की कि हाँ चलो करते हैं। और आप मुझे कमेंट करके बताना कि मेरे जो नेचुरल बब्स हैं उनको मैं एज ए व्लॉग में भी इंक्लूड करके बनाऊं क्या। अगर आपको पसंद आए तो मैं जैसे कुछ काम कर रही हूँ और मुझे आ रहे हैं, तो मैं शूट कर लूँ, तो उसको भी डाल दूँ, तो आप पसंद करोगे देखना। वो मेरे लिए बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएगा। क्योंकि काम करते करते अगर मुझे आ रहा है तो मैं उसको शूट कर लूँ और आप तक डाल दूँ, तो ज़्यादा ईजी हो जाएगा। और आप सपोर्ट करो तो मैं फिर ट्राई करती हूँ।
मुझे है ना मतलब काफ़ी सारी रिक्वेस्ट आ रही है हिकअप्स की, तो मैं हिकअप्स जल्दी करूँगी। अगर आपको नेचुरल हिकअप्स देखने हैं तो थोड़ा वेट करो, जब आएंगे जब करूँगी, और अगर देखने हैं कुछ खा पी के तो वो मैं जल्दी करूँगी। सो गाइज़, आई होप आपको वीडियो पसंद आ रहे हों, और आ रहे हों तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताया कीजिए। हाँ, मुझे पता है वीडियो बनाते टाइम ऐसा लगता है इतनी मेहनत करने के बाद भी कोई रेस्पॉन्स नहीं मिलने वाला, तो बेकार में मेहनत करना बेकार है। सो दैट्स वाई आप शेयर किया कीजिए मेरे वीडियोज़ को, ताकि मुझे भर भर के व्यूज़ मिले। अभी कम हो गए थोड़े आने, पहले कंटिन्यू आ रहे थे। तो आई होप आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो, और प्लीज़ पसंद आया हो तो कीप सपोर्टिंग मी, लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब। बाय बाय, टिल देन लव यू ऑल। फिर मिलती हूँ मैं नेक्स्ट चैलेंजिंग धमाकेदार वीडियो के साथ। ओके।